हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ कुलदीप शर्मा एंड यू वाचिंग के चैनल। आज की जो हम वीडियो बनाने जा रहे हैं वो सैमसंग की सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के ऊपर बनाने जा रहे हैं। यहाँ पे दिक्कत ये आई है कि जब वॉशिंग मशीन के अंदर पानी डाला गया तो उसकी जो स्पिनर वाली साइड है वो चल नहीं रही। उसकी मोटर है जो वो घर घर की आवाज़ कर रही है। मैं अभी आपको चला के भी दिखा देता हूँ कि कैसी आवाज़ कर रही है। अभी इसका लोड कम हो गया तो अभी ये चलने लगी। जब इसके अंदर हमने पानी डाला, यहाँ तक पानी आ गया था हाफ तक, और कपड़े डाल के ये चलती नहीं है, जाने कि इसके कंडेंसर में प्रॉब्लम आई हुई है। अभी इसका जो कंडेंसर है वो चेंज कर देंगे, जिसके साथ ये अपना जो लोड है उठाने लग जाएगी। अभी इसके अंदर पानी डालते हैं तो इसको दोबारा देखते हैं लोड की टेस्टिंग करके कि क्या ये मशीन चल रही है, या इसका कंडेंसर ही चेंज करना पड़ेगा। पहले ये चल भी नहीं रही थी, जब हमने आके इसको चेक किया तो अभी ये चलने लगी है। तो इसके अंदर से हमने काफ़ी मात्रा में पानी जो है निकाल दिया है, तो उसके बाद ये चलने लगी है। अभी दोबारा से इसके अंदर हम पानी डाल के देखेंगे कि ये चलती है या नहीं। यहाँ पे हमने वॉशिंग मशीन को बंद कर दिया है। दोबारा से जो पानी है फिल करने लग गए हैं। फिल करके इसको दोबारा से स्टार्ट करके देखेंगे कि इसका रिस्पॉन्स क्या आ रहा है। तो अभी इसके अंदर हम पहले पानी डालते हैं, क्योंकि पानी के साथ है जो वज़न थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो जाएगा, लोड बन जाएगा मोटर के ऊपर। तो क्योंकि इसके अंदर कपड़े भी डालने हैं, तो हम अगर इसको ऐसे ही छोड़ के चले गए तो दोबारा से फिर वही दिक्कत आ सकती है। एक बार लोड डाल के इसको चेक करेंगे। चेक करने के बाद ही हम डिसाइड करेंगे कि इसका क्या ख़राब है। तो अभी तो मोटा मोटी यही है कि इसका कंडेंसर वीक होगा, क्योंकि इसके अंदर से जब हमने पानी निकाला तो ये चलने लगी है। पहले पानी फिल करते हैं, दोबारा से स्टार्ट करते हैं, तब ही डिसीजन लेंगे कि इसका क्या ख़राब है। अभी जो है मशीन के अंदर हमने पानी फिल कर दिया और कपड़े भी डालने स्टार्ट कर दिए हैं। तो इसको चला के देखेंगे कि ये रुक तो नहीं रही है। उसके बाद देखते हैं इसका क्या करना है। पर इसके गियर बॉक्स में भी दिक्कत लग रही है, क्योंकि जब एक साइड जा रहा है तो दूसरी साइड जाने पे आवाज़ काफ़ी ज़्यादा कर रहा है। तो इसका गियर बॉक्स तो डलने वाला ही है मशीन का। कपड़े और ज़्यादा हमें इसके अंदर डाल दिए हैं, तो इसको पूरी प्रॉपर तरीके से घुमा के देखेंगे, तब ही आगे का काम करेंगे। तो इसका गियर की ही दिक्कत होगी और कंडेंसर इसका नवा चेंज कर देंगे, क्योंकि आवाज़ बहुत कर रही है मशीन एक साइड से दूसरी साइड पे जाते हुए। इस वीडियो का दूसरा पार्ट मैं थोड़े दिन के अंदर बना दूंगा। अगर वीडियो पसंद लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। उसके अंदर हम इसका गियर बॉक्स और इसका जो मेन का कंडेंसर है वो भी चेंज कर देंगे। तो अभी हमारी यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं आ रही है। पानी भी डाल दिया, कपड़े भी डाल दिया, लोड को एक्स्ट्रा कर दिया। तो अभी तो फ़िलहाल कोई दिक्कत नहीं आ रही है।